भाई लोगों, ये मेरे 35-36 कबूतर हैं। कल 3 मिनट का हाथ करके आया था ये कबूतर मेरा। आज कुछ लोग मुझसे जल गए हैं, मेरा कबूतर आगे नहीं बढ़ने दे रहा, फंसा रहे हैं कबूतर। ये लोग जले बैठे हैं। नाम तो नहीं लूँगा मैं उनका, नाम लेने से फेमस हो जाएंगे वो। ये मेरे सब कबूतर हैं 35-36। ये कल 3 मिनट का हाथ करके आए हैं भाई। इन लोगों ने मेरा कबूतर फंसाया आज, बढ़ने नहीं दिया मेरा कबूतर आज।